हेलो गुड मॉर्निंग। अभी मैं ऊपर आई हूँ और आके मैंने ना वीडियोस रिकॉर्ड किए हैं। रेड कंक्रीट 4 मिनट और ये स्टोनी सैंड 3। बाकी सभी टेक्सचर्स गीले हैं इसलिए मैंने वो रिकॉर्ड नहीं किए। इधर भी सारे टेक्सचर ना भी बनने वाले हैं। रमज़ान है तो कभी ज़्यादा काम हो जाता है, कभी कम होता है, कभी होता ही नहीं। कुछ कल मौसम ख़राब था इसलिए टेक्सचर नहीं बनाए थे। ये शीटें फिर से बिखर गई हैं क्योंकि बारिश आई थी कल। वो भी बढ़िया सारी, कोई कहीं पड़ गया कोई कहीं पड़ गया। वो 4 मिनट ना मैं बकेट में डाल दूंगी ताकि उसके चंक्स हो जाएं। ये अपने हथियार पकड़ लूं। थोड़ा सा दूर रखूंगी ताकि फोन में दर्द ना जाए। ठीक है, हाँ ठीक है। पहले पानी डालती हूँ। अभी ये थोड़ा सा सेट होगा तो और डाल दूंगी अगर जरूरत होगी तो। लेटा उल्टा करना है। ये बारिश की वजह से ये डॉट डॉट बने हुए हैं इसके ऊपर।
तो इधर आ जाओ। ये चंक्स मैंने रखने हैं रेड पे। ये मैंने चंक्स सेपरेट कर ली है। अब नेक्स्ट काम पे चलते हैं। ये जो टेक्सचर है ना, अब मुझे इसकी शेप्स बनानी है जो बच गया। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेते हैं।
शेप्स बन गई है, मैं इकट्ठा कर लूँ फिर बाकी अगला काम करती हूँ। ये वाली शेप्स तो हो गई है रेडी। वो भी है टेक्सचर, वो भी आ गई है।